दुनिया के अलग अलग हिस्सों में लोगों ने एक अजीब कम आवृत्ति वाली गूंज हम फनस सुनने की शिकायत की है, जैसे कोई दूर स्थित इंजन लगातार चल रहा हो। कुछ लोगों को इससे सिर दर्द, अनिद्रा और मतली ऑन होती है, जबकि कुछ इसे सुन ही नहीं पाते। वैज्ञानिकों ने इसे समझाने की कोशिश की, लेकिन अब तक इसका कोई ठोस कारण नहीं मिल सका। कुछ लोग इसे सरकारी प्रयोग बावान मानते हैं, कुछ इसे कोई प्राकृतिक घटना समझते हैं और कुछ इसे अलौकिक शक्तियों से जोड़ते हैं। लेकिन कोई स्पष्ट उत्तर न मिलने के कारण द हम आज भी एक रहस्यमयी पहेलियन बना हुआ है।